السلام عليكم ورحمه الله امید چھس کران سیری آسان ٹھیک پٲٹھۍ اصل پٲٹھۍ آسان تہٕ آز ہاو بہٕ تۄہہِ عمرہ کِتھ کٔنۍ چھِ کران مگر تمہِ گۄڈٕ دِمو بہٕ تۄہہِ چھِ میانہِ خٲطرٕ تہِ اصل اکھ خبر تہِ تۄہہِ خٲطرٕ تہِ کہِ مےٚ آو جگری یار یہِ گوٚو اچانک ییٚتہِ مےٚ مُلاقات أمِس سۭتۍ تہٕ ییٚکیاہ چھِ وعلیکُم السلام ٹھیٖک پٲٹھۍ چھِو حظ اصل پٲٹھۍ چھِو حظ اللہ تعالیٰ کا شُکُر ہے کہِ دیکھو ایسی فرٛینٛڈشِپ ہونی چاہیے یِژھ گژھِ برادٔری آسٕنۍ کہِ یِکوَٹَے آسو نٮ۪ماز پَران نہ کہِ یہِ کَرِ مےٚ تھپھ یا بہٕ کَرٕ أمِس تھپھ تہِ وَلہٕ أسۍ گژھو سِگریٹ چیٚنۍ یا باقٕے غلط غلط کار بہٕ کَرٕ ہا تۄہہِ سۭتۍ واریاہ کَتھ وٕنکٮ۪س تہِ مگر اِنشاء اللہ اَسہِ چھِ ییٚتہِ گرُپ پیٛاران تہٕ اَسہِ چھُ گژھُن وٕنکٮ۪س عُمرہ کَرنہِ تہِ اِنشاء اللہ اس کے بعد ہم دیکھیں گے کیا کریں گے تہٕ أسۍ کَرو أمِس سۭتۍ کَرو أسۍ الگ بلاگ بَناوو أمِس سۭتۍ تہٕ یِم آیہِ مدیٖنہ پَتھ پٮ۪ٹھ راتھ کالٕے تہٕ تَتہِ وٕچھو حِساب کِتاب کیٛاہ آسہِ تہٕ تیٖتِس کالَس روٗزِو تُہۍ تہِ لایک چلو چلو مِلتے ہیں آگے سفر کا آغاز شروع کر لیا ہے الحمد للہ وہاں سے 120 کلو میٹر کے فاصلے پر ہے اور جس طائف شہر کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا 55 کا عرصہ گزرا یہ مکہ کا عظیم شہر نور والا شہر برکتوں والا شہر عزت والا شہر عظمت والا شہر اللہ کا پیارا شہر جس شہر کے اندر آپ لوگوں کو یہاں چن چن کر قبول فرمایا گیا آپ کو اپنے ملک میں سے شہر میں سے گلی محلے بستی گاؤں دیہات میں سے اور خاص کر اپنے گھر میں سے یہاں چن چن کر قبول فرمایا گیا آپ جتنا بھی اللہ رب العزت کا شکر ادا کریں کام ہے یہ مکہ کا عظیم شہر نور والا شہر برکتوں والا شہر عزت والا شہر عظمت والا شہر اللہ کا پیارا شہر جس شہر کی خود اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں قسمیں اٹھائیں ایک جگہ پر فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم لا اقسم بهذا البلد قسم ہے مجھے اس مکہ شہر کی اور آگے سورۃ التین میں فرمایا وهذا البلد الامین قسم ہے مجھے اس امن والے شہر کی یہ امن والا شہر نور والا شہر برکتوں والا شہر عزت والا شہر عظمت والا شہر اللہ کا پیارا شہر جس شہر کے اندر ہمارے پیارے آقا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت با سعادت ہوئی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بچپن کا عرصہ طائف شہر میں گزرا اور جوانی اسی مکہ شہر کے اندر گزری آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد سے پہلے جہالت کا بہت بڑا دور تھا کفار مشرکین نے بیت اللہ کے اندر 360 بت رکھے ہوئے تھے اور ان کی بڑی دیویاں طائف میں تھیں یہاں سے جاتے طائف شہر کے اندر بڑے بڑے میلے لگتے وہاں جا کر ان بتوں کی پوجا پاٹھ کرتے اگر ان کفار مشرکین کے گھروں کے اندر اس وقت بیٹے پیدا ہوتے تو بہت ہی خوشیاں مناتے گیت گاتے گن گاتے اگر ان کفار مشرکین کے گھروں کے اندر اس وقت بیٹیاں پیدا ہوتی تو بہت ہی غمگین ہوتے یا تو شروع ہی کے اندر اس کو زمین میں زندہ دفن کر دیتے یا پھر پوری زندگی اس کو ذلیل و خوار کرتے رہتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دنیا میں تشریف آوری ہوئی آپ جب جوان ہوئے تو تمام کفار مشرکین آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو صادق اور امین کا لقب دیتے یعنی کہ جتنی بھی امانتیں ہوتی سب کی سب آپ کے پاس رکھواتے جتنے بھی مشورے لینے ہوتے سب آپ سے مشورہ لیتے جتنے بھی فیصلے کروانے ہوتے سب آپ فیصلہ کر دیتے جو بھی آپ فیصلہ کر دیتے اس کو قبول کرتے جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے فرمایا کہ ان کفار کو میری پہچان کروائیں کہ اللہ ایک ہے اس کے ساتھ کوئی شریک نہیں ہے وہی زندہ کرنے والا ہے وہی مارنے والا ہے وہی خوشی غمی کا مالک ہے وہی تمام جہان کا مالک ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تمام کفار مشرکین کو صفا پہاڑی پر جمع فرمایا وہ پہاڑی جس پر ہم صفا مروہ سعی کرتے ہیں سارے کے سارے کفار مشرکین وہاں جمع تھے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب کو مخاطب فرمایا کہ آپ لوگوں نے مجھے کیسے پایا سب نے ایک زبان ہو کر کہا آپ کو بہت اچھا پایا آپ اخلاق کے اعتبار سے سب سے اچھے ہیں آپ صادق اور امین ہیں
फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर मैं आप लोगों से कहूँ कि इसी सफा पहाड़ी के पीछे से एक लश्कर आ रहा है जो आप पर हमला करने वाला है, क्या आप मेरी बात पर यकीन रखेंगे? सब ने एक जबान होकर कहा कि हमें बिल्कुल आपकी बात पर यकीन है, आपने कभी झूठ नहीं कहा। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोबारा फरमाया कि अगर मैं आप लोगों से कहूँ कि वो लश्कर बिल्कुल सामने से आ रहा है, मुझे दिखाई दे रहा है, आप लोगों को दिखाई नहीं दे रहा, क्या आप मेरी बात की तस्दीक करेंगे? सब ने एक जबान होकर कहा कि हमारी आंखें तो अंधी हो सकती हैं लेकिन आपका फरमान झूठा नहीं हो सकता। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फिर कह दीजिए कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहून, कि ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लो कामयाब हो जाओगे, अल्लाह को एक मानो, उसके साथ किसी को शरीक नहीं करो, वही जिंदा करने वाला है, वही मारने वाला है, वही खुशी गमी का मालिक है, वही तमाम जहान का मालिक है। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने को ये कलमे की दावत दी, वही लोग उसी वक्त सारे के सारे दुश्मन बन गए। सबसे बड़ा दुश्मन अबू जहल, जिसने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ पत्थर फेंके और कहा कि आपने मैं इसलिए बुलाया है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते तंग कर दिए। एक मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रात में अपने घर में आराम फरमा रहे थे, दोपहर से कुफार मुशरिकीन ने चारों तरफ घर का घेराव किया हुआ है, चारों तरफ घर का मुआसरा किया हुआ है और शोर शराबे की आवाज़ें आ रही हैं। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु घर से बाहर निकले, देखा तो तमाम कुफार मुशरिकीन ने घर का मुआसरा किया हुआ है और नऊज़ बिल्लाह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल का मनसूबा बना रहे हैं और कह रहे हैं कि मोहम्मद की आखिर रात है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु घर में दाखिल हुए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन बदबख्तों ने आपके कत्ल का मनसूबा बनाया हुआ है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन बदबख्तों को क्या मालूम कि इन मारने वालों से पहले बचाने वाला पहुंच चुका है। हज़रत जिब्राइल अमीन तशरीफ़ लाएँ और कहा कि अल्लाह का हुक्म है, आप हिजरत फरमाएँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से फरमाया कि अली, ये थोड़ी सी अमानतें हैं, जैसे सुबह हो जाए हर किसी तक अमानत पहुँचा देना और आप मदीना तशरीफ़ ले आना। और फरमाया कि आप अभी मेरे बिस्तर पर सो जाएँ। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिस्तर मुबारक पर आराम फरमाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ़ लेकर गए, वो पूरा लश्कर मौजूद था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ में थोड़ी सी मट्टी उठाई और उसी मट्टी पर कुरान मजीद की एक आयत पढ़ी, सूरह यासीन की आयत है, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वजअलना मिन बैनि अयदीहिम सद्दन व मिन खल्फिहिम सद्दन फअग्शैनाहुम फहुम ला यबसिरून। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस आयत को पढ़कर उस मट्टी पर फूंक मारी, वो मट्टी कुफार पर फेंकी तो सारे के सारे कुफार मुशरिकीन उसी वक्त अंधे हो गए। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ से हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के घर तशरीफ़ लेकर गए। यहाँ अरब का दस्तूर था, जैसे ही बच्चे पैदा होते थे तो बचपन ही में जो है उनको तायफ शहर भेजा करते थे, क्योंकि सऊदी अरब में सबसे ज़्यादा गर्मी इसी मक्का शहर के अंदर पड़ती है, बहुत ज़्यादा गर्मी होती है। अभी पूरी सर्दियों के अंदर दिसंबर जनवरी के अंदर तो यहाँ जो है ना जर्सी पहनने की या जो चादर ओढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती, लेकिन मदीना शहर के अंदर है और इधर से कसीम और तायफ शहर के अंदर और तायफ से आगे आगे बहुत ज़्यादा सर्दी है, लेकिन मक्का में सबसे ज़्यादा गर्मी पड़ती है। तो अरब का दस्तूर था, जैसे उनके पास बच्चे पैदा होते तो उनके नशो नमा के लिए, आब हवा की बेहतरी के लिए तायफ शहर भेजा करते थे। साल के बाद दाइयाँ आती थी, यहाँ से बच्चे उठा कर लेकर जाती, चंद साल, चार से पाँच साल वहाँ उनकी परवरिश करती, फिर उनको इसके पैसे अदा किए जाते, फिर अपने घर के अंदर छोड़ जाती। हसब मामूल साल के बाद जैसे दाइयाँ आती थी, जिस वक्त अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत व सआदत हुई, साल के बाद दाइयाँ आईं और वहाँ से जो दूसरी दाइयाँ थी उनकी ऊँटनियाँ बहुत ही ताकतवर थी, घोड़े थे और सबसे पहले मक्का शहर के अंदर पहुँच गई और जो पैसों वालों के बच्चे थे, ज़मींदारों के बच्चे थे, सब उठा लिए। जो भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ जाता और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा माजदा से पूछती वो दाई कि इसका बाप क्या करता है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा माजदा फरमाती कि ये बच्चा यतीम है, इसका बाप इस दुनिया में नहीं रहा। तो जो भी दाई सुनती और ये कहती, ये सोचती कि यहाँ से हमें क्या मिलना है, क्योंकि उनके मालूम नहीं था कि ये कौन सा बच्चा है और कैसा बच्चा है, उनकी किस्मत में नहीं था। तो फिर उन्होंने जो है ना दूसरी जो है ना जमींदारों के बच्चे उठाए और वहाँ से उठाकर यहाँ से रवाना हो गई। सबसे आखिर के अंदर दाई हलीमा सादिया पहुँची, उनके पास लागर कमज़ोर ऊँचनी थी और यहाँ पर जैसे पहुँची तो सीधा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर तशरीफ़ लेकर गई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से की वालदा माजदा से पूछा कि इसका वालिद क्या करता है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा माजदा ने फरमाया कि ये बच्चा यतीम है, इसका बाप इस दुनिया में नहीं रहा।
तो आपने खावन से मशवरा लिया कि हमने ऐसा बच्चा कभी जिंदगी में नहीं देखा, और जो है इस बच्चे को जैसे हमने देखा है तो मेरा दिल यही चाहता है कि मैं इसी बच्चे को उठा लूँ। रिज्क अल्लाह दे की ज़ात, अल्लाह की ज़ात है, रिज्क वही देगी, हमने इसी बच्चे को उठाना है। तो खावंद ने मशवरा दिया ठीक है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गोद में उठाया और ऊँचनी पर बिठाया। हज़रत हलीमा सादिया का जो है खावंद था वो आगे बैठा, दरमियान में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और आखिर में जो है दाई हलीमा सादिया बैठी। तो ऊँटनी को उठाना चाहा, ऊँटनी नहीं उठ रही थी, बार बार उठा रहे हैं, ऊँटनी नहीं उठ रही। और फिर उनके शक हुआ कि शायद जो है ना बच्चे की वजह से नहीं उठ रही, तो क्योंकि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम दरमियान में थे, नबी थे, तो उनको आगे बिठाना चाहिए था। फिर दाई हलीमा के जहन में ऐसा ख्याल आया कि इस बच्चे को जो है ना अपने खावंद के आगे जो है ना जो गोद में सुलाऊं। जब बच्चे को गोद के अंदर सुलाया गया, वही लागर कमज़ोर ऊँटनी उठी और दौड़ना शुरू हो गई। दूसरी दाइयाँ जा रही थी, उनको क्रॉस करते हुए जा रही है, तो दूसरी दाइयों से हलीमा सादिया पूछती है कि ये वही ऊँटनी है जो आप जो है वहाँ से लेकर आई थी मक्का से और ये तायफ से, कि आप मक्का से तब्दील कर गई हैं। दाई हलीमा ने फरमाया कि वही लागर कमज़ोर ऊँटनी है जो मैं तायफ शहर से लेकर आई थी। ये आपके अभी कुछ फासले पर उल्टे हाथ की तरफ से अलहमदिल्ला आपने ज्यारत कर ली होगी, यहाँ की ज्यारत की हुई है ना आप लोगों ने जी। आपके उल्टे हाथ की तरफ से जबल नूर जितनी मरतबा ज्यारत करेंगे सवाब की नियत से करेंगे, क्योंकि इन पहाड़ों की नस्बत हमारे प्यारे हुज़ूर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ तशरीफ लाए थे, और ये पहाड़ है जबल नूर जिसकी चोटी को बरगार हीरा। ऐलान नबूवत से पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस पहाड़ पर तशरीफ फरमाते थे, यानी कि उस वक्त नमाज फर्ज नहीं हुई थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनफरादी तौर पर नवाफिल अदा करते, वहाँ बैठ कर इबादत करते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की घर वाली हज़रत खदीजा अल-कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा यहाँ तशरीफ़ फरमाती, तो आप एक दिन यहाँ तशरीफ़ फरमा दे कि हज़रत जिब्राइल अमीन तशरीफ़ लाए। हज़रत जिब्राइल अमीन के 600 पर हैं, कितने 600 पर, उन 600 परों में से इसी पार पर सिर्फ और सिर्फ 2 पार खोले थे, एक पार मशरिक़ की तरफ एक बार मगरब की तरफ, और सर आसमान पर टकरा रहा था। इतना बड़ा फरिश्ता अल्लाह रब्बुल इज्जत का, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम खौफज़दा हुए। हज़रत जिब्राइल अमीन ने फरमाया कि मैं अल्लाह के हुक्म से आया हूँ, अल्लाह की वही लेकर आया हूँ। ये जो पहाड़ के ऊपर, पहाड़ के ऊपर जो सफेद सफेद धब्बे निशाना देख रहे हैं, सफेद सफेद धब्बे निशाना, ये उस वक्त पहाड़ से पसीना निकला था जब इस मुकद्दस आयात को, कुरान मजीद को इस पहाड़ के ऊपर उतारा गया। इस पहाड़ ने भी उसको बर्दाश्त नहीं किया, ये इतना जो बड़ी फजीलत वाली किताब है। और हजरत जिब्राइल अमीन ने फरमाया कि मैं अल्लाह के हुक्म से आया हूँ, अल्लाह की पहली वह लेकर आया हूँ, अल्लाह की पहली वह जो इस पहाड़ पर उतारी गई कुरान मजीद की पहले 5 आयात। اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الانسان من علق اقرأ وربك الاكرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم। ये कुरान मजीद की 5 आयतें इसी पहाड़ पर उतारी गई, इसी पहाड़ पर नाजिल फरमाई गई। इसका एक नाम जबल नूर है और दूसरा नाम जबल इस्लाम भी है। इस्लाम इसलिए कहते हैं कि यहाँ कुरान मजीद की जो पहली 5 आयतें इसी पहाड़ पर नाजिल फरमाई गई। यह हरम से तकरीबन 4 से 5 किलोमीटर के फासले पर मशरिक की तरफ ये पहाड़ है। जब अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम यहाँ जो है चोटी पर तशरीफ़ फरमाते थे, उसी हालत में गार मौजूद है, और उस वक्त बैतुल्ला वहाँ से बिल्कुल साफ वाज़े तौर पर नजर आता था। लेकिन अभी बैतुल्ला के चारों तरफ बड़ी बड़ी इमारतें हो गई हैं, बैतुल्ला के जो अपनी इमारत है, जो बरामदा है, वो भी बहुत बड़ा कर दिया गया है। इसके ऊपर और इस साल जो है ना छत जो है ना बनाएंगे, और वहाँ से जो है ना बैतुल्ला नज़र नहीं आता, लेकिन बैतुल्ला की जो बहर वाली इमारत है ऊपर गार हिरा से जो भी जाते हैं वहाँ से देख सकते हैं बासानी के साथ। तो दाई हलीमा सादिया की ऊँटनी लागर कमज़ोर ऊँटनी दौड़ना शुरू हो गई, दूसरी दाइयों को उन्होंने क्रॉस किया। दूसरी दाई हैरान रह गई हैं और दाई हलीमा से पूछती हैं कि आप वही ऊँटनी है या मक्का से तब्दील कर गई हैं। दाई हलीमा ने फरमाया कि वही ऊँटनी है, लेकिन इस बच्चे की बरकत है, जब से मैंने अपने इस बच्चे को गोद में लिया है मैं बरकत ही बरकत देख रही हूँ, और लागर कमज़ोर ये ऊँटनी है, ये दौड़ना शुरू हो गई है। और दाई हलीमा के घर के अंदर जो है ये जो है तायफ शहर से तकरीबन 80 किलोमीटर फासले आगे जो है दाई हलीमा का घर था, बनू साद का कबीला था। जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाई हलीमा सादिया के पास घर पहुँचे, उनके पास लागर कमज़ोर बकरियाँ थी जिनके थनों के अंदर दूध नहीं होता था। जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वहाँ तशरीफ़ आवरी हुई, वही लागर कमज़ोर बकरी को थनों के अंदर दूध भर गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन बकरी से दूध नोश फरमाया। दाई हलीमा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ाई बहन
जो हजरत ताई हलीमा साजे की बेटी थी उन्होंने दूध नोश फरमाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अपनी रजाई बहन के साथ बकरियां चराने के लिए जाया करते थे तो बादल का टुकड़ा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को साया देकर वहां से चल रहा होता, जहां जहां जिस तरफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लेकर जाते बचपन में, उसी जगह पर जो है ना वो जो बादल का टुकड़ा फिर रहा होता। तो वहाँ एक कुआं था, दाई हलीमा की घर के पास एक कुआं था जहाँ से बकरियाँ पानी पिया करती थी। जब दूसरी बकरियाँ आती वहाँ से पानी पीती, पानी डोल से निकाल कर जो है ना उन बकरियों को पानी पिलाया जाता, बहुत तकलीफ होती। लेकिन जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी रज़ाई बहन के साथ बकरियों के लिए चराने के लिए तशरीफ़ लेकर जाते हैं तो उस पानी, उस कुएँ का पानी ऊपर ज़मीन की सतह पर आ जाता और दाई हलीमा की जो है ना बकरियाँ वहाँ से आराम से पानी पीती, डोल से पानी निकालने की ज़रूरत नहीं पड़ती थी। एक मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ तशरीफ़ फरमाते घर के पास कि हज़रत जिब्रील अमीन नाज़िल हुए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शक्के सदर हुआ, सीना चाक किया गया और दाई हलीमा की जो बेटी थी रज़ाई बहन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, वो वहाँ से दौड़ती हुई अपनी माँ के पास पहुँचती है और कहती है कि हमारे रज़ाई भाई को किसी ने पकड़ा हुआ है और आप वहाँ आए। हज़रत दाई हलीमा वहाँ से भागती हुई देखा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जगह तशरीफ़ फरमाते, हज़रत जिब्रील अमीन वहाँ से जा चुके थे। फिर हज़रत दाई हलीमा को खौफ हुआ कि ये बच्चा जो है ना बरकत वाला बच्चा है, क्यों उनका नहीं मालूम था कि आखिरी पैगंबर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। और उसने बस यही सोचा कि अभी जो है ना इस बच्चे को अपने घर जो है ना पहुँचाया जाए मक्का शहर, और क्योंकि वो खौफजदा हो गई थी। फिर दाई हलीमा सादिया ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने घर लेकर आई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने घर के अंदर यहाँ छोड़ा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने घर के अंदर क़याम फरमाया। तायफ यहाँ से तकरीबन 120 किलोमीटर के फासले पर, और तायफ शहर के अंदर की जो ये जो बनू साद का कबीला है ये तायफ से आगे तकरीबन 80 किलोमीटर है, लेकिन उसको अभी मुकम्मल तौर पर बंद किया हुआ है। 4 से 5 साल के लिए से पहले लोग जाते थे, जब तायफ जाते थे पहले बनू साद कबीला जाते और वहाँ से तायफ की शहर की ज्यारत करते, फिर वहाँ मीकात आते, मीकात से एहराम बांध कर उमरा अदा किया जाता, फिर वो वापस आते मक्का शहर के अंदर। लेकिन अभी वो पूरा इलाका बंद किया हुआ है क्योंकि वहाँ सऊदी की रहश हो गई है, कबीला बड़ा है और वहाँ पे खारजी लोगों के लिए जो है ना वहाँ जाना ममनू करार दिया गया है, उस तरफ कोई भी बस नहीं जाती। हमारी जो ज्यारत है वो है तायफ शहर की ज्यारत। हमारी जो पहली ज्यारत है वो है हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की मस्जिद। ये हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास कौन थे? हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बेटे थे। हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा थे। हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत बड़ी वैसी आवाज़ दी थी, ये 3 किलोमीटर की दूरी तक हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की आवाज़ पहुँचा करती थी। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बहुत ही बड़े मुफस्सिर कुरान थे, बहुत सारे सहाबा कराम ने इनसे तफ़सीर पढ़ी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मशवरा लिया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप इजाज़त दें, मैं मक्का से किसी शहर की तरफ हिजरत करने का इरादा रखता हूँ, वहाँ दावत के लिए जो है ना तशरीफ़ लेकर दावत के लिए जाता हूँ, आप हमें इजाज़त दें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मक्का शहर से जो करीब शहर है वो तायफ है, आप तायफ तशरीफ़ लेकर जाएँ। फिर हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु तायफ तशरीफ़ लेकर आए अपने बीवी बच्चों के साथ, वहाँ उन्होंने क़याम फरमाया था और उनकी वफ़ात भी उसी जगह पर हुई थी, उसी के पास मस्जिद अब्दुल्ला बिन अब्बास, बहुत बड़ी जो है ना जामा मस्जिद बनाई गई है, जिस तरह बैतुल्ला के अंदर जनाजे होते हैं इसी तरह जो है तायफ शहर के अंदर जो जनाजे होते हैं वो इसी मस्जिद के अंदर अदा होते हैं। आप लोग इत्मीनान के साथ नीचे उतरना है, एक ही साथ जमा हो जाएंगे हम, एक साथ जितने भी लोग हैं पूरी गाड़ी वाले हम एक साथ फिर आगे जाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम ताइ पहुंच गए ताइ के शहर में और आपको भी दिखाएंगे, तो उसके बाद मस्जिद जाएंगे तो फिर उसके बाद हम एहराम लगाएंगे ऊपर से, तो फिर उसके बाद उम्रा हो जाएगी।
तो अभी थोड़ा आपको ज़्यारत दिखाएंगे। ज़रूरी ये फ्रूट्स इधर के ये गए जी दाश अच्छी गेम्स गोड़ दि गाइडस हा गुड नजर दरवाजा बंद किया हुआ है तो जब दरवाजा खुले लेडीज रुके अभी हम आपको बताते हैं सब आने दो वली लोगों ये उनके लिए बदलू खाली आज हम ताइफ शहर में आए हैं ताइफ शहर की जाम मस्जिद हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु ये सामने मस्तबा लाइब्रेरी है उनकी और ये सामने ये सारी मस्जिद है हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु की ताइफ शहर में है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम यहाँ तशरीफ लाए थे ताइफ वालों को दावत देने के लिए वो ताइफ वालों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जुटलाया था फिर आप अपने मक्का शहर के अंदर तशरीफ लेकर गए थे मस्जिद हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास हम मौजूद हैं। Çünkü Türkiye nafar ve mağlup durumdayken galip duruma düştüler Hacan. Ve birçok ganimetler işte Cirane'ye gidildi. İşte masjid. Ayga masjidin gate. İnşallah aziz olur. Allahümme aftah li abbab rahmet. السلام علیکم ورحمۃ اللہ یہ پہ دن خطبہ مولوی صٲب تم اتن بہت قرآن پران تو وچو تھی وچس اتر متھان ماشاء اللہ یہ پہ گو ممبر پاک اس پہ خود بنی زبان تہوار پرون مے باسان تو امچ ہسٹری چھ